तो गाइस अमेज़न से मैंने एक कीबोर्ड मंगाया है जो कि जेब्रोनिक्स कंपनी का है। ये अगर हम बात करें प्राइस के हिसाब से इसका क्वालिटी का तो मस्त है गाइस। प्राइस के हिसाब से अगर बात करें इसकी क्वालिटी का तो क्या ही बोले। और क्या इसका प्राइस लगा हम लाइव प्रूफ के साथ लास्ट में बताएंगे। फिलहाल हम इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं किस तरह का कीबोर्ड है और क्या क्या फंक्शन है और कैसा इसका क्वालिटी है। तो गाइस सबसे पहले चलिए इसको हम अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि कैसा हमको क्वालिटी देखने को मिलता है। जेब्रोनिक्स का सबसे कम बजट का कीबोर्ड। गाइस मेरे पास अनबॉक्स करने के लिए कोई ज़्यादा टूल नहीं है, बस मोटा सा छोटा सा लंबा सा स्क्रूफ है। इसी के मदद से हम चलते हैं, आज अनबॉक्स करेंगे इसका और देखते हैं कैसा क्वालिटी हमको देखने को मिलता है ये कीबोर्ड का। ऐसे तो सबसे कम बजट का, जैसे मैं आपको बोला, सबसे कम बजट का ये कीबोर्ड है जेब्रोनिक्स का। और देखते हैं कैसा हमको देखने को मिलता है। इसके अंदर सबसे पहले एक देखने को मिल रहा है रिसीविंग, जो कि इसमें ये बिल का रिसीविंग है और कुछ एड्रेस इसमें लिखा गया है और बिल है जो कि आपको हम दिखा सकते हैं। देख पा रहे हैं, साफ साफ आपको नहीं दिखता होगा मगर मुझे दिख रहा है। इसका क्या प्राइस लगा है मैं आपको लास्ट तक मैं बता दूंगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या और मिलता है हमको देखने को इसमें। उसके बाद मुझे कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। सिंपल ही पैकिंग करके दिया है, कोई खास पैकिंग नहीं किया है गाइस। देख पा रहे हैं इसके अंदर डायरेक्ट मुझे कीबोर्ड मिल गया। इसमें कोई फोम तोम किसी का इस्तेमाल नहीं किया गया है। ये शायद आने में टूट फट भी सकता था, मगर हम देखते हैं क्या इसका कंडीशन है, हम देख लेते हैं। इसका एडवाइज़र अगर बात करें तो देख पा रहे हैं ऋतिक रोशन है। देख पा रहे हैं इसका एडवाइज़र ऋतिक रोशन है। अगर हम मॉडल का बात करें कि कौन सा मॉडल है गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हैं जेब्रोनिक्स K24। ये जेब्रोनिक्स K24 मॉडल है जो कि आप कहीं भी सर्च कीजिएगा तो सिंपली ये कीबोर्ड को ऑर्डर आप कर सकते हैं। तो फाइनली देखते हैं ये कीबोर्ड कैसा हमको देखने को मिलता है, कैसा लुक इसका दिखता है और चलाने में कैसा लगता है, स्मूथ लगता है या कैसा, क्या इसका आवाज़ है बटन का। और बात करें अगर प्राइस का, इसमें MRP अगर दिया गया है, इसमें देखेंगे आप तो MRP जैसे देख पा रहे हैं इसमें 799 इसमें MRP दिया गया है, 799 रुपीज़ इसमें दिया गया है। मगर इतना में हम परचेस नहीं किए, एग्जैक्ट कितना में इसको हम परचेस किए हैं आपको हम लाइव दिखाएंगे। बाकी अगर हम बात करें कि इसमें कितना बटन के साथ एक कीबोर्ड आया है तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 104 बटन के साथ ये कीबोर्ड बना हुआ है। किसी में 107 किसी में 108 भी आता है, इसमें 104 बटन है। बाकी अगर हम बात करें कि केबल का लंबाई कितना है, इसका जो केबल दिया गया है केबल का लंबाई कितना है तो 1.5 मीटर का इसका केबल दिया गया है। तो हम इसको पहले अनबॉक्स करते हैं और लाइव इसको देखने की कोशिश करते हैं क्या है नहीं है। तो पहले हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं यहाँ से। इसका कोई ख़ास मुझे ज़रूरत नहीं लगा, मुझे लगा कि इसका ज़रूरत लगेगा, फिर भी मैंने रख लिया था इसको साथ में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसको मैं अनबॉक्स कर लिया। इसके अंदर सिंपल गाइस, तो सिंपल बस कीबोर्ड देखिए, देख पा रहे हैं कुछ इस तरह का इसका लुक है। इस कार्टून को देख पा रहे हैं। अगर हम केबल का क्वालिटी का बात करें तो अच्छा है, प्राइस के हिसाब से अच्छा है। नॉर्मल जो हम दुकान में कीबोर्ड को लेते हैं उसका जो केबल का क्वालिटी रहता है बहुत ही ख़राब रहता है, गंदा रहता है, इससे बहुत ही घटिया रहता है मेरे हिसाब से। और इसका केबल का क्वालिटी अच्छा है, हम इस प्राइस के हिसाब से 10 में 10 स्टार देंगे। और बाकी बात USB का भी बात करें तो अच्छा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी बात कुछ इस तरह का लुक है, देख पा रहे हैं कुछ इस तरह का लुक है। बाकी बात यहाँ पे लाइट दिया गया है नंबर की का, कैप्स लॉक का और स्क्रॉल का। और बाकी बात अगर हम बात करें कि चलाने में कैसा लग रहा है तो जैसे कि देख पा रहे हैं पूरा स्मूथ लग रहा है। आवाज़ मेरे हिसाब से ज़्यादा नहीं कर रहा है। जैसे कि आप गेमिंग कीबोर्ड ख़रीदते हैं, गेमिंग में जो आवाज़ रहता है खट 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 का, उस तरह तो नहीं है, उससे हम 10% मान सकते हैं। चलाने में अगर हम बात करें तो स्मूथ लग रहा है चलाने में, आवाज़ नहीं कर रहा है, बस 10% आवाज़ कर रहा है। और स्मूथ का बात करें तो काफ़ी स्मूथ लग रहा है चलाने में हमको। और लंबाई इसका
केबल का लंबाई का बात करें तो हम देख लेते हैं क्या है, कितने हाथ का है देख लेते हैं। तीन हाथ एक बित्ता का इसका केबल है, 3 हाथ काफ़ी होता है गाइस। लंबाई के मैटर में ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं। बाकी अगर हम क्वालिटी का बात करें तो ये प्लास्टिक का है और यहाँ पे आपको जेब्रोनिक्स का ब्रांड देखने को मिल जाएगा। जेब्रोनिक्स का लिखा हुआ ब्रांड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको देख पा रहे हैं यहाँ पे जेब्रोनिक्स लिखा गया है। और पीछे का बात करें तो पीछे बस, अगर पीछे का बात करें तो देख पा रहे हैं पीछे सिंपल है, कोई खास डिजाइनिंग नहीं है, देख पा रहे हैं जैसे कि आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे एक लोगो लगा हुआ है K24 का, ये मॉडल नंबर है K24 जेब्रोनिक्स K24, कहीं भी सर्च कीजिएगा। ऐसे मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके इसको आप परचेस कर सकते हैं। मेरे हिसाब से गाइस मस्त है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और 1 ईयर्स का वारंटी रहता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आप लेना इसको परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका होगा, लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके इसको खरीद लीजिए। बात रहा प्राइस का, तो प्राइस हम देख लेते हैं इसका अभी कितना लग रहा है। तो गाइस अगर हम बटन के डिजाइन का बात करें तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं 95% लगभग बटन जो दिया गया है, डिजाइन जो किया गया है गोल के एंगल में इसका डिजाइन किया गया है, जो कि काफ़ी सुंदर देखने में लग रहा है हमको। बाकी अगर हम पर्सनली क्वालिटी का बात करें गाइस तो मैं 3 मंथ से, अगले 3 मंथ से इसको हम यूज कर रहे हैं, कोई भी दिक्कत हमको देखने को नहीं मिला। एक सेम कीबोर्ड हम यूज कर रहे हैं अगले 3 मंथ से, कोई भी 1% दिक्कत हमको देखने को नहीं मिला है। बाकी जो इसका जो ये देख पा रहे हैं आप इधर का, ये बहुत ही कंपनी को शायद ध्यान देना चाहिए। ये जो आप देख पा रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर रहता है, बहुत जल्दी टूट जाता है गाइस, जो कि इस पर कंपनी को ध्यान देना चाहिए मेरे ख्याल से। और काफ़ी मजबूत भी है कीबोर्ड, जो कि सिंपली पटकने से कुछ भी नहीं हो सकता है, कोई ख़राब, कोई दिक्कत, कोई क्रैक, कोई स्क्रैच नहीं इसमें आने वाला है। काफ़ी मजबूत भी है मेरे हिसाब से। अगर बटन का हम बात करें तो मेरे ख्याल से ये 300 से 400 ग्राम का ये मेरे ख्याल से होगा। बाकी गाइस चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मगर गाइस एक वीडियो मैंने बहुत ट्रेंडिंग में देख रहा हूँ, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस निकला है जो फ्लैश लाइट टॉर्च का, मैं बहुत ही ज़्यादा ऐड देख रहा हूँ गाइस। उस टॉर्च का ऐड जो कर रहा है गाइस बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर रहा है और बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे दोनों पे बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। और उस ऐड को गाइस क्या ही बोले, कोई भी ऐड देख के कोई भी उस टॉर्च को परचेस कर लेगा, इसलिए मैंने भी परचेस कर लिया। क्या जिस तरह उस वीडियो में दिखाता है क्या उस तरह टॉर्च निकलता है या नहीं निकलता है, इसलिए मैं उस चीज़ को देखने के लिए और आप सबको दिखाने के लिए गाइस उसको मैं परचेस कर लिया। देख पा रहे हैं मेरे पास आ भी चुका है टॉर्च। इसका मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू और इसका एक्सपेरिमेंट तीनों मैं करने वाला हूं अगले वीडियो में। देखते हैं किस तरह का ये, जिस तरह का ऐड दिखाता है वीडियो में उस तरह का ये टॉर्च निकलता है या नहीं निकलता है, सारा चीज़ पता चल जाएगा क्या सच्चाई है टॉर्च का। तो नेक्स्ट वीडियो में बना के इसका लाता हूँ। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टॉर्च वीडियो के साथ, देखते हैं ये टॉर्च का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। गाइस मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार मेरा चैनल, क्योंकि इसी तरह का अब अनबॉक्सिंग वीडियो और रिव्यू वीडियो, एक्सपेरिमेंट वीडियो आने वाला है।